अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जिस मेडिसिन की बात करने जा रहे हैं उस मेडिसिन का नाम है अल्फ़ा कफ सिरप। यह खांसी का सिरप है। इसमें कई प्रकार की दवा मिली हुई है। जिस व्यक्ति को खांसी की प्रॉब्लम, गले में कफ हो, उसका दिक्कत हो, उसके लिए यह कफ सिरप बहुत बढ़िया सिरप है। इसका MRP 110 रुपये है। ये आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएगी। इसे आपको एडल्ट को एक एक चम्मच सुबह और शाम और चिल्ड्रन को आधा चम्मच सुबह और शाम लेना है, जिससे उनकी खांसी और कफ की समस्या आराम मिल सके। आशा करता हूँ आपको मेरा यूट्यूब चैनल पसंद आया हो। ऐसे ही और होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।